अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब। आज मेरी तबीयत बहुत ख़राब है। बहुत ज़्यादा अपसेट हूँ। तबीयत बहुत ख़राब है। एक तो गर्दन में मेरे बाल पड़ा हुआ है और दूसरा मुझे एक और भी मसला चल रहा है। हैदे में बहुत दर्द है, स्टमक पेन बहुत ज़्यादा है। पर आज समझ लें कि एक बर्थडे है, बड़ी ज़रूरी वहाँ जाना है। जिनके घर पिछले व्लॉग में आपको बताया था ना, फ्रेंड्स हैं मेरे, उनकी बर्थडे है तो उधर भी लाजमी जाना है। पर तबीयत मेरी बहुत ऑफ है तो आई होप कि ऑन हो जाए जाकर, क्योंकि फिर अच्छा नहीं लगता कि कहीं जाके आप उनका भी माहौल ख़राब करें। तो लेट्स सी क्या होता है। तो मैंने कहा आप लोगों से थोड़ी बातचीत करूँ, इंशाल्लाह फिर जाते टाइम मिलता हूँ। ठीक है जी। आतिफ ने मुझे कर लिया घर से पिक। मेरे बेस्ट फ्रेंड है, जैसे मैंने आपको बताया था कि अभी हम लोग जाएंगे बर्थडे पे फ्रेंड की। अगर मेरी तबीयत ठीक होगी, तबीयत तो ठीक नहीं है लेकिन मैंने थोड़ा सा मैनेज करने की कोशिश की है। देखें अब क्या बनता है। और आई होप कि आप लोग वीडियो एंजॉय करेंगे, क्योंकि आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ मैं। आतिफ एक बार हाय बोल दो। आतिफ का काफ़ी मूड ऑफ है। अभी रास्ते में आने से पहले लड़ाई भी होगी, तो फिर मैंने सॉरी कर ली। मैंने कहा तुम पर्सनल वजह से परेशान हो तो मैं तुमसे क्या लड़ाई करूँ ना, तो फिर मैंने फ़ौरन सॉरी कर ली। अभी फिर मिलते हैं आपको आगे जाके, देखते हैं बर्थडे पे क्या तैयारी है। शायद वो सरप्राइज़ बर्थडे देना चाह रही है अपने हस्बैंड को ना, जो फ्रेंड है हमारी। तो देखते हैं क्या तैयारी है। तो चलते हैं, मिलते हैं। अगर आप जाना चाहते हैं तो आ जाओ। अब अंधेरा किया हुआ पूरा, क्योंकि भाई आएंगे नीचे तो फिर अचानक सरप्राइज देंगे, ऑन करेंगे। पूरे 12 बज गए हैं, दिखाता हूँ आपको साथ साथ। अभी हम लोग हैं बर्थडे वाले घर में ही, और आपको पता है जैसे कि दिखाया भाई को दिया था सरप्राइज। अभी आएंगे वो रेडी होकर तो फिर काटेंगे केक और खाएंगे खाना। तो स्टे ट्यून्ड, आगे दिखाता हूँ कि क्या करते हैं। मैं आतिफ को ढूंढ रहा हूँ, साथ साथ वॉक कर रहा हूँ। बड़ा अच्छा मौसम है, वो जो सर्दियाँ जाती हैं और गर्मियाँ आ रही होती हैं ना, उसकी एक फ़ील है। अच्छी हवा है, मज़े की। आप देखें मैंने कोई जैकेट या स्वेटर वगैरह नहीं पहना हुआ, क्योंकि बहुत अच्छी सी फील आ रही है। बहुत अच्छा लग रहा है। और मेरा दिल कर रहा है मैं अकेला वॉक करूँ और पता नहीं कहाँ तक निकल जाऊँ। समटाइम्स आप अपने आप से बात करते हैं ना, तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो मुझे भी थोड़ा सा टाइम मिला तो मैं बाहर आया हूँ। तो मैंने कहा अपने आप से 2-4 बातें करूँ, उसके बाद चलते हैं अंदर। और ये देखे मैं इसको ढूंढ रहा हूँ और वो कहाँ से आ रहा है, वो अंदर से आ रहा है बाहर, और पूरी सड़क मैंने छान मारी। अच्छा तुम किधर हो, क्या कर रहे हो आखिर। मैं तुम्हें ढूंढ रहा था। तो मैं तुम्हें ढूंढ रहा हूँ। अच्छे लग गए। ग्लासेस कब लिए तुमने। कि मैं दुबई लास्ट टाइम जब गया था। तो मेरी बात सुनो, तुम्हारी क्यों इधर आओ सर एक मिनट। सबको ये बताओ तुम्हारी लक कितनी अच्छी है। मैं माशाल्लाह मैं हैरान हूँ इस बात पे कि तुम्हारी लक कितनी अच्छी है ब्रो। सबको बताओ कि थैंक यू तुम्हारी सो लक कितनी मच। अच्छी क्यों है, किस पे गई है लक। मेरी लक, ये मेरी ग्रुप में मुझे गॉड गिफ्ट है। तो मतलब तुम्हें सेम मैचिंग बैग मिल गया। बताऊंगा आपको एक वाकया हुआ है। मैंने इससे बैग लिया था एक ना, तो आज आए हैं बाजी की तरफ, तो उन्होंने इसको सेम ऐसा गिफ्ट कर दिया। मुझे छीन कर मिला था और इसको गिफ्ट मिल गया। ये होती है लक। चले अंदर चलते हैं और खाने के टाइम करता हूँ यार। अब बहुत ज़्यादा भूख लग रही है मुझे, यकीन करें मैं सुबह का कुछ नहीं खाया हुआ, और खाने के मामले में बहुत कच्चा अब मज़ा आ रहा है और अब बन रहा है माहौल ना बारबेक्यू वाला। और ये कुत्ते क्यों भौंक रहे हैं। सैलड खा रहे हैं हम लोग और बहुत मज़े का रशियन सैलड है। चिकन पाइनएप्पल। आतिफ आपको कैसा लग रहा है। मज़े का। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि फूड, तो ये है मेरा प्यार, मेरी ज़िंदगी। जहाँ पर हम आए हुए उनकी मेड है और वो बर्थडे की खुशी में गाने सुना रही है अपनी लैंग्वेज में। तो मैंने कहा थोड़ा आपसे शेयर करूँ। नाइस। कितना अच्छा गाना सुना रही है बर्थडे की खुशी में। वाह नाइस। मेरे गले में आंसू आ गए जी। तो नाउ आई एम इन माय रूम। अब चेंज करूँगा, लेटूंगा, बस सोऊंगा। तो आप लोगों से मुलाकात होगी कल एक नई वीडियो में। ठीक है, टेक केयर, गुड बाय, अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में याद रखें।
और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। बाय बाय।